بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا ایک طویل سلسلہ ہم اور آپ سنتے آئے ہیں اور آج اس سلسلے کا ایک بڑا ہی اہم درس آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ ہے نصیحت کرنے کے آداب۔ عربی زبان میں نصیحت کہتے ہیں خیر خواہی کو، کسی کا بھی بھلا چاہنا، کسی کے لیے بھی ہمیشہ اچھا محسوس کرنا کہ ہماری طرف سے آدمی کا اچھا ہو، اور ہماری طرف سے نہ بھی ہو تو مسلمان کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، کسی بھی انسان کے ساتھ بھلا ہی ہو دنیا کے اندر، اپنے دل میں ان کے لیے خیر خواہی کا جذبہ رکھنا۔ اسلامی شریعت کے مطابق ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کا ہر حال میں خیر خواہ ہونا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر صحابی نے بیعت کی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمع و طاعت کی بیعت لی، تو اس کے بعد یہ بھی کہا والنصح لکل مسلم، میں ہر مسلمان کا بھلا چاہنے والا بن کر رہوں گا، اس کا اقرار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا۔ تو لفظ نصیحت اپنے معنی کے اعتبار سے بہت وسیع لفظ ہے، یعنی اس کے اندر بڑی تفصیلات آتی ہیں کہ آدمی کو دوسرے کا خیر خواہ ہونا چاہیے۔ البتہ اردو زبان میں جب ہم نصیحت کہتے ہیں تو اس خیر خواہی کے جذبے کے تحت کوئی اچھی بات بتانا یا کسی بری بات سے روکنا، یہ جو آدمی کی طرف سے بتانے یا روکنے کا جو اقدام ہوتا ہے اسے نصیحت اردو میں کہا جاتا ہے۔ عربی کے اعتبار سے بھی وہ نصیحت ہے، لیکن اور زیادہ وسیع مفہوم نصح کے اندر، خیر خواہی کا معنی کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو آج جو بات ہم کر رہے ہیں اس میں نصیحت یعنی آدمی کسی کو کوئی بات سمجھا رہا ہے، بتا رہا ہے، کوئی اچھی بات سکھا رہا ہے یا کسی غلط بات سے روک رہا ہے، تو ایسا کرنے والے کو کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہم میں سے سب ہی اکثر و بیشتر کسی کی غلطی دیکھ کر ہم ٹوکتے ہیں، خاص طور پر بڑی عمر کے جو لوگ ہوتے ہیں، نوجوانوں کو، چھوٹوں کو، یا علماء اپنے جو تابع عوام ہیں ان کو، یا پھر یہ کہ گھر کے بڑے لوگ اپنے سے چھوٹوں کو، اور سماج میں ویسے بھی کوئی بھی آدمی کسی بھی بڑے یا چھوٹے کو دیکھ کر کچھ غلط ہو رہا ہے تو اسے روکنے ٹوکنے کا کام کرتا ہے، اور ایسا کرنا یہ اسی خیر خواہی کا تقاضا ہے، کرنا چاہیے۔ لیکن آدمی کو چاہیے کہ اس نصیحت کے اندر کچھ آداب کا خیال رکھے۔ وہ آداب کیا ہیں؟ ان میں سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی کو اپنی نصیحت میں مخلص ہونا چاہیے۔ مخلص ہونے کا مطلب یہ کہ آدمی کی نیت خیر خواہی ہی کی ہونی چاہیے کہ میں اس نصیحت سے اس کا بھلا چاہتا ہوں۔ اب بھلا چاہنے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صرف اس کا بھلا چاہیں، اللہ کے پاس اللہ کی رضا اور خوشنودی مل جائے، میں اس کے ساتھ خیر خواہی کر رہا ہوں، اس کے بدلے اللہ کے پاس مجھے خوشنودی مل جائے۔ یہ نہیں کہ میں لوگوں کے سامنے ٹوکوں تو میری پہچان بنے کہ یہ آدمی گرفت کرتا ہے، پکڑتا ہے، واقعی جو ہے لوگوں کو ٹوکتا ہے، ایک پہچان بن جائے آدمی کی۔ نہیں، نصیحت اور کرنے والے کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بہت بڑی عبادت ہے، اسے دنیا کے چھوٹے موٹے مقاصد، دنیا میں نام شہرت، پہچان کے لیے اس کو ضائع نہ کرے۔ کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی نصیحت یا خیر خواہی، نصیحت سامنے والے کو اس لیے کرتا ہے کہ اس کو جو ہے ایک طرح سے اس کی نظر میں شرمندہ کر دے، اس کے سامنے، اس کی اپنی نظر میں اسے گرا دے۔ نہیں، یہ اگر آپ کا جذبہ ہے کہ اس کی غلطی پکڑ کر اسے ہی شرمندہ کرنا ہے تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ پسندیدہ عمل نہیں۔ اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ نصیحت اس لیے کرتا ہے لوگوں کے سامنے، چار لوگوں کے سامنے اسے شرمندہ کرتا ہے۔ نہیں، یہ عار دلانا شرمندہ کرنے والی بات ہے۔ نصیحت شرمندہ کرنے کا نام نہیں ہے، نصیحت سامنے والے کی بھلائی کے جذبے سے کسی برائی پر ٹوکنا یا کسی اچھائی کو سکھانا، یہ ہوتی ہے نصیحت۔ آدمی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ آدمی اپنی نصیحت میں مخلص ہو، یعنی اللہ کے پاس اجر کی امید ہے اور سامنے والے کا کچھ بھلا ہو جائے، یہ آدمی کی نیت ہونی چاہیے۔ بسا اوقات ایک عجیب صورتحال ہوتی ہے، لوگ سامنے والے کا بھلا بھی چاہتے ہیں، ساتھ میں شرمندہ بھی کرنا چاہتے ہیں، یعنی بھلا کرنا بھی چاہتے ہیں، ساتھ میں شرمندہ بھی کرنا چاہتے ہیں، اور یہ بڑا نازک معاملہ ہے۔
शैतान ये भलाई चाहने वाले जज्बे को दिखाकर उससे शर्मिंदा करने का गुनाह करवाता है, और इसका नतीजा भी ये होता है कि सामने वाला भी वो शर्मिंदा करने वाले पहलू को ज्यादा महसूस करता है, आपकी नसीहत के पहलू को वो कबूल नहीं कर पाता है। तो इसलिए आदमी को नसीहत करने वाले को इस नजाकत का ख्याल रखते हुए अपनी नसीहत और खैरखाही में मुखलिस होना चाहिए। ये पहला अदब है जिसका आदमी को ख्याल रखना चाहिए। दूसरा अदब यह है कि आदमी को नसीहत करने के लिए अच्छा और नर्म उसलूब इख्तियार करना चाहिए, इल्ला ही के तजर्बे की रोशनी में यह पता चले कि किसी के साथ नरमी फायदा नहीं दे रही है, डांट डपट का मामला ही करना पड़ता है, और आपको इख्तियार है, आप उस मुकाम पे हैं जहां से आप डांट डपट कर सकते हैं, तो फिर आप वो उसलूब इख्तियार करें। वरना असल यही है कि आदमी को नर्म लहजा इख्तियार करना चाहिए। आप ये बात याद रखें, नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई कि अल्लाह तबारक व तआला नरमी पर जो नतीजा देता है वो किसी और जरिए से अल्लाह ताला नहीं देता। इन्नल्लाह युति अला रिफ्क मा ला युति अला उन्फ, सख्ती में वो नतीजा नहीं देता, व मा ला युति अला मा सिवा, उसके अलावा किसी और रास्ते से भी वो फायदा नहीं देता जो नरमी से अल्लाह ताला देता है। मूसा व हारून को जब अल्लाह ने फिरौन के पास भेजा तो कहा फकूला लहु कौलल लयीना, क्यों? इसलिए कि नर्म बात का नतीजा यह होता है कि लअल्लहु यतदक्करु यख्शा, हो सकता है कि वो नसीहत हासिल करे या अल्लाह ताला से डरने वाला बन जाए। तो उसलूब आदमी का अच्छा होना चाहिए, खैरखाही से भरा उसलूब होना चाहिए। इल्ला ही कि आपका बेटा है, आपका मातहत है और आपको पता है कि बसा औकात सख्ती से उसे काम लेना पड़ता है तो वह जायज है, लेकिन असल यही है कि नरमी असल है, नरमी ही से काम लेना चाहिए। यह हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है। हमारे और आपके जमाने का एक बड़ा मसला यह है कि हम में से बहुत सारे नसीहत करने वालों की नसीहत इसलिए कबूल नहीं की जाती कि हमारी नसीहत सही होती है, हमारा तरीका गलत होता है। गलत तरीके से सही नतीजा नहीं निकला करता, यह बात हमको समझनी चाहिए। तो नसीहत करने वाले को अपना उसलूब और अंदाज बहुत ही ज्यादा हकीमाना, हिकमत भरा इख्तियार करना चाहिए। यह दूसरा अदब है जो इस्लामी शरीयत ने मुझको और आपको सिखाया है। तीसरा अदब, बेहतर होगा कि जिसको नसीहत कर रहे हैं आप उसे तन्हाई में नसीहत करें। बेहतर होगा कि जिसको आप नसीहत कर रहे हैं उसको तन्हाई में नसीहत करें, वो आदमी आसानी से कबूल कर सकता है, इसलिए कि उसको जो नसीहत कर रहे हैं उसे लगता है कि मेरी भलाई हो रही। चार लोगों के सामने आप उसकी खैरखाही के जज्बे से भी बोलेंगे, उसे ये पहलू ज्यादा नजर आता है कि चार लोगों के सामने मुझे शर्मिंदा कर दिया गया, मैं लोगों के सामने शर्मिंदा हो गई, ये उसे महसूस होता है। इसलिए आदमी को यह करना चाहिए कि इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि तन्हाई में नसीहत करे। हां, ऐसा हो सकता है आप एक से जायद लोगों के अंदर अगर एक ही जैसी गलती दे रहे देख रहे हैं, अब नसीहत करने का तरीका यह है कि सबकी मौजूदगी में करें, लेकिन यहां किसी को मुतय्यन ना करें कि ऐ फुलां आपके अंदर यह खराबी, ऐ फुलां आपके अंदर, नहीं ऐसे नहीं। नबी अलैहिस्सलाम का तरीका यह होता था कि आप कोई खराबी ऐसी देखते जो एक से जायद लोगों में हो या समाज में कोई बड़ा मामला गैर मामूली होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर मिंबर पे यूं कहते हैं, मा बालू अक्वामी यफालूना कदा व कदा, कि लोगों को क्या हो गया है कि लोग ऐसा और ऐसा कहते हैं करते हैं। जब एक आम इंसान का यह मामला हो तो बसा औकात एक मामला यह भी देखते हैं कि कुछ लोग ऐसा ऐसी तबीयत पाए हुए होते हैं, मस्जिदों के इमाम और मुअज्जिन के पीछे हाथ धोकर पड़े रहते हैं, और जैसे ही वह नमाज पढ़ाकर फारिग हुए मौलाना की गलती पे टोक दिया भरी मजलिस के अंदर, क्या है खैरखाई कर रहे हैं, अच्छी बात बता रहे हैं? नहीं, आम इंसान को ही जब यह बात कही जा रही है तो जो जिम्मेदार इंसान होता है, जिम्मेदारी पर होता है, उसे मुतय्यन करके लोगों के सामने टोकना यह दुरुस्त नहीं है। जिम्मेदार हो, आलिम हो, इमाम हो, मुअज्जिन हो, भरी महफिल में लोगों के सामने उसे टोक देना दुरुस्त नहीं। आप उसे तन्हाई में बुला के नसीहत कीजिए, आप उसे तन्हाई में बुलाकर नसीहत कीजिए, या फिर आप आम गुफ्तगू कीजिए। अगर आप गुफ्तगू करने के अहल हैं या इमाम से या मुअज्जिन से या जिम्मेदारों से बात कीजिए कि वो एक आम नसीहत के अंदाज में बात करें,
जिससे समझने वाला समझ जाए कि मेरी गलती की इस्लाह हो रही है, बकिया लोगों को पता ना चले कि आप मेरी बात कर रहे हैं। तो ये एक अदब है कि नसीहत करते हुए आदमी ख्याल रखे कि जहां तक हो सके तन्हाई में उस आदमी को नसीहत करें, बड़ी भरी महफिल में नसीहत नसीहत ना होकर फजीहत हो जाएगी, शर्मिंदगी का बाइस बन जाएगी। इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। एक बात और भी है बड़ी अहम है जिसका नसीहत करने वाले को ख्याल रखना चाहिए कि आपको जो सही लगे वो सही हो जरूरी नहीं है। आपको जो सही लगता है वो उस आदमी के हक में सही हो ये जरूरी नहीं। आप पहले इल्म वाले हो तो इल्म की रोशनी में जांच लें कि क्या वाकई ये उसके साथ नसीहत का तकाजा है जो मैं उसे बताने जा रहा हूं। कई मरतबा लोग मन माने तरीके से उनको लगता है कि ऐसा ही होना चाहिए और ये गलत कर रहे हैं, खड़े हो गए नसीहत करने के लिए, हालांकि ना वो गलत कर रहा है और ना जो आप समझ रहे हैं वो सही है। आदमी को इसका पता लगाना चाहिए। कैसे पता लगेगा? हमारे पास दीन है, शरीयत है, किताब व सुन्नत की तालीमात हैं। अहले इल्म जो मुतकद्दिमीन सलफ सालिहीन है जिन्होंने कुरान व सुन्नत की तफसीर तशरीह की है, वजाहत की है, इनके फरमोदात वगैरह मौजूद हैं। तो इल्म की रोशनी में, सही इल्म की रोशनी में पहले यह तय होना चाहिए कि मैं जो नसीहत करने जा रहा हूं वह नसीहत ही है और वह जो मैं बता रहा हूं वह सही है और यह गलती गलती है वाकई मानों में। कई मरतबा ऐसा होता है कि लोग ठान लेते हैं कि फला मामला गलत है और जो मैं बता रहा हूं वही सही है और उस पर नसीहत भी करते हैं, इसरार भी करते हैं, झगड़ते भी हैं और उसकी वजह से फसाद भी आम होता है। नहीं, ऐसा नहीं। नसीहत करने वाले को यह भी पता कर लेना चाहिए कि वाकई ये गलती है क्या, और अगर वाकई गलती है तो क्या उसका हल वही है जो मैं हल बता रहा हूं। ये आदमी को इसके ताल्लुक से तसब्बुत और तहकीक कर लेनी चाहिए, पता लगा लेना चाहिए कि वाकई मानों में यही बात है कि नहीं है। एक अदब यह भी है कि आदमी को ख्याल रखना चाहिए कि जिस आदमी को नसीहत की जा रही उस आदमी के हालात का भी ख्याल रखे। मैं इस वक्त टेंशन में बैठा, मैं किसी अपनी परेशानी में हूं और आप आकर शुरू हो गए नसीहत करने के लिए, मैं पहले ही से गुस्से में हूं किसी मसले को लेकर आप आ गए नसीहत करने के लिए, मैं किसी परेशानी में अपनी मुसीबत में मुबतला हूं, मेरा दिमाग ठिकाने नहीं इस वक्त, मैं अपने अंदर से जो हिला हुआ हूं और आप आ गए नसीहत करने के लिए, मैं सो रहा हूं अचानक जगाए जगाकर आप मुझे नसीहत करने लगे, मैं रास्ते में किसी जरूरी काम से जा रहा हूं अचानक आपने रोक लिया और वही नसीहत शुरू कर ली। नहीं, आप ख्याल रखें इस बात का कि आप नसीहत कर रहे हैं और आपका मकसद यह है कि आपकी बात समझ में आए उसके और वो इस बात को कबूल करे। तो ऐसे हालात का लिहाज रखें जहां आपकी बात काबिल कबूल बन सके और उसकी समझ में आ सके। मशगूल आदमी, मसरूफ आदमी, मगमूम आदमी, मुश्किलात में मुबतला आदमी आपकी मेरी नसीहत को नहीं समझ सकता। इसलिए यह भी अदब है कि जिसको नसीहत की जा रही है उसके हालात का लिहाज रखकर नसीहत की जाए, इसका भी ख्याल होना चाहिए। और एक बड़ा अहम अदब जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए वो ये कि जिस चीज की नसीहत हम दूसरों को कर रहे हैं खुद हमें भी उसका पाबंद होना चाहिए। मैं कोई बात सामने वाले को बता रहा हूं, मैं खुद पाबंद नहीं हूं तो मेरी नसीहत असर नहीं करेगी। हां, इस्लाम यह कहता है कि अगर उसको बताना जरूरी है तो आपको हर हाल में बताना है। मैं अमल नहीं कर रहा हूं तो नहीं बताऊंगा, ऐसा नहीं। उसे बताना तो बताना है आपको, बुराई देख रहे तो आपको रोकना, यह नहीं कि मैं पहले सुधर जाऊंगा बाद में सुधारूंगा, नहीं, आपको खुद को सुधार कर भी उसको सुधारना है। लेकिन अगर इमरजेंसी की सूरत हाल है आप उसको नसीहत कर दें, लेकिन उसी वक्त अपने नफ्स का भी मुहासबा करें, मैं तुमको बता रहा हूं मेरी हालत भी कुछ अच्छी नहीं, अल्लाह आपको मुझको दोनों को तौफीक दे, इस बात का ख्याल आदमी को रखना चाहिए। अगर यह मान लिया जाए आदमी सुधर कर ही दूसरों को सुधारे तो फिर होगा यह कि कई मरतबा लोगों को बुराई से आदमी नहीं रोकेगा। नहीं, इस्लामी शरीयत का यह अदब है। लिमा तकुलून मा ला तफअलून का मतलब यह नहीं है कि जब तक आप ना करें तब तक ना बोले, यह नहीं। उसका मतलब यह है कि आप बोलें और बोलते हुए आप खुद भी अमल करें। अतअमुरून अन्नास बिलबिर व तनसौना अनफुसकुम, मना करने से, हुक्म देने से नहीं रोका गया, अपने आप को भुला देने से रोका गया है। तो याद रखें आप नसीहत कर रहे हैं तो जो नसीहत आप कर रहे हैं उस पर खुद अमल पैरा हो।
अगर ऐसी कोई सूरत हाल आ गई कि मैं भी गलत हूं आप भी गलत हैं और मुझे नसीहत करने की जरूरत पेश आ रही, मैं नसीहत करूंगा सामने वाले को, लेकिन उसी वक्त अपने आप का मुहासबा करूंगा कि सामने वाले की तरह मैं भी अपनी इसलाह कर लूंगा। यही इस्लामी शरीयत का अदब है। इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी अदब जिसका तज़किरा मैं आपके सामने इस दर्स में करना चाहता हूं वो ये कि बसा औकात नसीहत करने वाले को, खैरख्वाही करने वाले को सामने वालों की ना समझी की वजह से आप सारे आदाब का लिहाज रखते हैं, इसके बावजूद सामने वालों की ना समझी की वजह से आपको तकलीफ भी हो सकती है। वो आपको तकलीफ दे सकते हैं, आपके बारे में उल्टे सीधे तबसरे कर सकते हैं। अल्लाह ना करे कोई ऐसा आदमी जरा हद से ज्यादा बिगड़ा हुआ आप पे हाथ उठा दे सकता है, आपके बारे में कुछ भी कह दे सकता है। अगर आपने ये काम अल्लाह की रजा के लिए किया है तो फिर आपको बर्दाश्त करना चाहिए, आप खैरख्वाह हैं उसके। लेकिन कौमों का मामला तो ये, अंबिया से बेहतर उनके खैरख्वाह कौन होते हैं, लेकिन क्या कौमों ने अंबिया की बात कबूल कर ली? अंबिया से बड़ा खैरख्वाह कोई नहीं हो सकता, लेकिन वो भी कौमों की तरफ से तकलीफ से महफूज ना रहे। आप लोगों की खैरख्वाही की बात करें और लोग आपको तकलीफ दें, सब्र करना चाहिए आपको। कई मरतबा होता है आप सारे आदाब का लिहाज रखते हैं, नसीहत करते हैं, कई मरतबा होता है, बल्कि मैं आपके सामने ये बात रखूं, कई मजलिसों में ऐसा हुआ है हमने एक आम नसीहत की बात की, हमें पता भी नहीं, कुछ लोग नाराज इसलिए हो गए कि वो उस बुराई में उस गुनाह में मुबतला थे, मुंह फेर लिया कई दिन तक। हमारी समझ में नहीं आया कि इनका मुंह फिरा हुआ क्यों है, बहुत जमाने के बाद जाकर पता चला कि फलां जो नसीहत की गई थी उनको लगा कि आपने नसीहत करके उनकी बेइज्जती की। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं, जैसे अल्लाह के नबी का तरीका उनका नाम नहीं ले जाता, उनकी बात नहीं की जाती, आम नसीहत की जाती है। ऐसा होता है कि सामने वाले बसा औकात आपकी नसीहत को नहीं समझ पाते, वो आपको तकलीफ भी देते हैं। तो आपको सब्र करना चाहिए और नसीहत और खैरख्वाही के काम को मुसलसल जारी रखना चाहिए। लोगों की तरफ से आने वाली तकलीफ, लोगों की तरफ से आने वाले रद्द अमल से डर कर खैरख्वाही के काम को, नसीहत के काम को नहीं छोड़ना चाहिए। हाजिर ने गिरामी, ये नसीहत और खैरख्वाही से मुतालिक कुछ अहकाम और आदाब थे जिनके तज़किरे पर हम अपने दर्स को रोक लेते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमने आज के दर्स में और आज से पहले पूरे महीने हमने जितने दुरूस सुने इन तमाम आदाब का अल्लाह ताला हम और आपको पाबंद बनाए। मैं अखीर में यह बात जरूर कहना चाहूंगा, आदाब जिंदगी के अहम हिस्से को हमने जरूर सुना है, लेकिन यह नहीं कि बस इतने ही आदाब हैं, इनके अलावा भी बहुत सारे आदाब हैं जिनका तज़किरा होना चाहिए। छोटों के साथ मुआमला करने के आदाब, बड़ों के साथ मुआमला करने के आदाब, दीगर तिजारत वगैरह, बहुत सारे आदाब हैं जिंदगी के आदाब, हमें सीखते रहना चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो कुछ हमने सीखा है इस इल्म को हमारे हक में इल्म नाफे बनाए, अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए और इन तमाम कोशिशों मेहनतों को अल्लाह ताला ज़खीर आखिरत में शामिल फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।